गाइस आज मैं रात में डिनर को सब सब्जी है, थोड़ा बहुत चिकन था, मैं चिली चिकन बना रही हूँ। आज ना खुल के प्याज नहीं डाली हूँ, थोड़ा सा बड़ा बड़ा दे दी हूँ। उसको मीठा मीठा लगता है, अच्छा लगता है, ख़राब नहीं लगता है। आप लोग एक बार देके देखना। और जो आपका जो कॉर्नफ्लावर और सोया सॉस ये सब दे दी हूँ। अभी थोड़ा बहुत ये हो जाएगा, अभी सॉस दूँगी तो ये हो जाएगा। रात को डिनर के लिए सब सब्जी है, ये थोड़ा बहुत साइड में 2-4 पीस था उसके लिए बनाई हूँ। अभी ये थोड़ा बहुत हो जाएगा अभी।